अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है। मैं मोहम्मद अब्दुल्ला तो तुसा दे पे यूट्यूब चैनल सराकी व्लॉग। उम्मीद कर अल्लाह रे करम और फजल नाल तुसा तो ठीक है। खूबसूरत है पे इन्हें खूबसूरत लोग नाल कितना लोग खड़े सर एडो पिछो कुछ एडो खड़े असा जुलदे पे मोटरसाइकिल दी रेस है उठाई तो कुछ माहौल लिखे ने सारे नाल रहने सारे चैनल दे वीडियो सारी स्किप नहीं करना नाल रहने वीडियो दे उठाई जुल के मिलते हैं अपने मोटरसाइकिल दी रेस ते। बाय बाय ठीक है। इतना मोटरसाइकिल खड़े सारे देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 मोटरसाइकिल हैं कोई 2 4 बे आवन सारे इकट्ठे थी वजन पीछे जुलते पे। लो जवान बुढ़े बुजुर्ग सारे इकट्ठे जवान पेट्रोल पने पवा के तैयार हैं सारे। ऐसा भी अपनी गाड़ी पेट्रोल पवने चाबी लगी खड़ी है ढाक खुला ला थे पेट्रोल आवने तो जुलते पे बहुत जवान से तैयार थे खड़े तो वीडियो सारी ना रहने तो सोचो सारा पेट्रोल सटीना पे सारी गाड़ी है अदा वेंदे पे मेले ते दुआ करा है सारा मोटरसाइकिल जीते जा हर रहे हरना साफ जाए रहे किथे दिया मोटरसाइकिल भी सारे का चुके खड़ो तो लिखे है पेट्रोल सारे आदा किरे हालत आ अदा ब्याह है बेन दल ड्रॉप क्यों पाए पहले मार इंशाल्लाह तू टेंशन क्यों करे खैर रही कुछ मरे सो दिया जवान साडा पावे परो ए आ पावे बे होंडे वाला जवान ए आ चुके है सारे तैयार हैं मरका बाजुल दे पे मेले थे कितना जुलते पे आज सारी वीडियो दे नाल रहने तुसा एक 20 बारी भी आ चुकी है बिया होंडा ए वे ये अपना सामान नाल चाहिए भूख लगसी ते रोटी चाहिए थे अपनी इकट्ठे बोल बेली न घिरनी पवे कंजूस है हां जी हां इंदी नवाज शरीफ की हुकूमत है अरे सफर का आगाज ठीक है कतरी एक मंजिल कितने गणे किलोमीटर जवान सारे कोई पिछो ही खड़े कोई जमदे पे भला की दिखड़े भला जुलते पे उड़े तो असा पहुंचे हैं जिथा मेला मोटरसाइकिल उठा गए पहुंच ए देखो ये हाल ही नहीं रहा थे इवें मोटरसाइकिल चलते नहीं था ये जवान तेरा लात दिया इतना रेत देखो तो ये वाला हल मजीद मेरा थे ट्रैक्टर खड़े दिया सामने मखलूक के देखा वाला तो लिखे सू असा इतना पहुंचे सारे दोस्त को मिल गए एक में चाकू चाचा थी एक मुलेर है अब्दुल्ला भाई ना वीडियो देते हैं माशाल्लाह चंगे चंगे व्लॉग बनाई प्यारा दे एंड तक डिठे करो फुल सपोर्ट की करो सारे भरा को मेहनत की पाई बहुत मेहरबानी हो एक लाइक दे काबिल लाइक कीता करो सब्सक्राइब भी कीता करो तो हुन मेला दिख लेने ताई होंडे 1 to 5 सारे इलाके दा देते हैं कौन खटेंदे इनाम भी है नहीं देते हैं दुआ करनी है साडे की तभी हां बस फुल दुआ फुल सपोर्ट करनी है संगात सा ट्रैक्टर हाल मरेना वा देखो ट्रैक्टर नहीं मिला था मोटरसाइकिल की वैसे तो ये सोचो रेत है बहुत चेक करो था रेत है किवें है जिथा जरा हम दा पे उथा ही खड़दा पे इतना रेत है सलन सार टिके खड़े ने देखो और देखो एक मेले जो छुट्टा हम देवे सामने ए पार निकल गया वे मेला जीत गए वे अभी स्कूटर आ चुके वे मेले च ए भी गए वे मार के दी रेत अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह ट्रैक्टर पे उसी मौके ते छोदा ढाए पे लोग उथे इकट्ठे दिगन साकू देखण के ने दी अस आधे खड़े हैं बाकी हुन एक दो मोटरसाइकिल पार निकते खड़े भला हाली इवे ना था से जो कह दिया मोटरसाइकिल भी आ चुके मेरा
ये भी पार में मेरे को लगता ही में खड़ गए इतना रहे थे मोटरसाइकिल खोल रहे सिर्फ इंदिया वाल कोई टूर दें बस तो खड़ गए उठाई ए मोटरसाइकिल छूटे पास 2-4 करूँ टूरिया तो खड़ गए उठाई असां टे देखने बंद दे उते तमाम चेक करो कितना है नहीं यार ये देखो ये थो के शुरू थी पे ओ वेंदी पे आखिर तक उठा जूम करूं खड़ो ये देखो मोटरसाइकिल भी तो आके दिखाई लेन से जरा टूरियन वाला टूर से नो भी दिखे सू या मोटरसाइकिल आगे वे सारा परू तो वेती पे आवडे लताड़ थई पे नहीं बस शेख खड़ गए मोटरसाइकिल छक्का मार फेंट पड़ला अगर चाबी आप चमा माइक को नहीं ढाला अंदा डॉक्टर साहब आप शुरुती हो जो मैं बंदे पे जमा करा थे गुटर पे चामा बंदे रे पे अमा मदिए मोटरसाइकिल चलदे पैन बाहरों निकलदे पैन कोई राह ढांदे पैन आखिर तक वहां मदी वे तक है मरहकता तू समझते आप पते फिर लोग के लिए दुकान में यही कर रहे उधर इतना तू चाहे थे मरे पे हैं अगर पैर बनवाई बता तू रहे हुए रात का देखो मैं ना बजवान पर चुका गने यो वैसी ये के लिए कावा लगी हुई है बाद ट्रैक्टर हाल मारन गया वदे तो वाला बे होड़े छुटसन सिगरेट पीना करे जानी खान जिंदगी दी खैर होवे आखिरी होंडे होसन भाई सल्ला वाला उमदा पे बात लिखाए हो हल्ला भला होई थला अपना हाय हाय सिर्फ वही मेरे खान दा है सिर्फ मारनी क्या है टाकी इथा नहीं आना ओ को सर प्यार देवड़े प्यार इथा लोग के तमाशे दे देखना है बे होंडे छुटदे पे फिर में दिखले पे मां तो देख सकते हो सारी पिछो मां में वे बाकी इंतजार थोड़ा सा एक छोट गए वे ओ पे अमदा पे तुसा पे ओडे दे देखो इधर बाशे वे चाचा बाशे यो कुछ बाश होन का वन मारी था एक गए खड़ बात बेला भला की साइकिल बड़ा है कहां गए वे आ गए कोई हट बैठा दे में सदर वापस जुलाने तैयार करने पे हां बेरा थक पे देख मेला खट्टी बाकी अल्लाह रहमत करे जुलते पे और वापस एक आते इसी बाश में को लगता है मैं बस खड़ गई थी 4 बेल चाहिए था जवान वो भी एक खाते हैं बस साढ़े वापसी का तैयारी है ना सारे जवान सारे इकट्ठे थी चुके हैं अगो कुछ पिछो खड़े ने जुलदे पे वाला वापस तो कौन आप तमाशा दिखा रहे हैं साइकिल मोटरों का असा मथे जाने सारे से गुटर पहले आए खड़े ने कुछ आ गए ने एक अजा कुछ वधे भी हैं कुछ लथे वधे नहीं था वही रेत है वही जोर दी ओ वधने परे हाँ मैं डाला पी हुई वधे वो थक पिया मैं स्कूटर की ड्राइवरी करके आपको पता है बिरा तुरा ड्राइवर वाले 3 बंदे चाहिए बिरा लाती के सीधे की थैया खड़े मुबारक खाने वो चंगी तरह से हाय गाड़ी कैसे ओखड़ी आखिर दे बाबी माडा ले और चेक करो होटला और देखने लगे जाए चला फला ऐसा पहुंच गए बोर थे था मुंह हाथ धोने पानी चलता पे सारे मुंह रिंगे वदन तो पता है धूड़ है मुंह धो गिनू तो बड़ा जुलते है अपने सफर दो जवान मुंह तो धोंदे पे ए जो है वो करना था देखो मोटर चल दी है अच्छा जो सफर गए यहां से अच्छा ये मेला उठाए पाए हाय सीन चेक करो कितना प्यारा है पहाड़ी पर नजर दाखड़े वे ओ देखो इधर सिर चेक करो धूड़ ताई वधी है तो ऐसा मुंह धो गिर की मैं चमकदा पाया है कितना थोड़ा मुंह है मेरा
इना कोड़ा मेरा सोना मुंह इना के जाए गुजारा करे गुजारा करे दे ए थोड़ा टकराने वाली वे समय पाक ड्राइव ओ के तो सही कराया था ओ के सही वाला चमसी ताकि शाके मारन की चंगी चंगी जी माया मारे करा के चमकदा पाया है गरीबे ने मुंह चेक करो असा पहुंचे खड़े अड्डे ते इरादा थे अगले डीजी खां में पे ते वाला आज दी व्लॉग दा थी एंड करने पे वाला मिलसू नवी वीडियो जे सारी वीडियो उम्मीद करें सारी आज तो अच्छी लगी हो सी हई तो चंगी अपनी तो चंगी पता तो किवें लगी है वाला मिलते पे कल व्लॉग डीजी खां स्टार्ट थे बाय।